Hello guys, welcome back to my channel. Pishi din pishi de video banai ase. Aro ajikali to pani bhi pishi gira bana. Flood bhi ho jai ase aro mihan dana bhi ane bole na. Lob diktar hoina ase rasta biya baba na. Rasta te pura pani niga ho jai ase etu karne dana ne bole bhi diktar hoina ase. Aji moi apni hange dana na laga dekhai dibo. और ये मोहन लगा तो रास्ता ना किनिका से मैं अपनी हन के दिखाई दी हुए तो इतो मान फार्म गोशाला दो ये ब्राइ स्टार्ट करे ये ब्राइ ना और ये ब्राइ निया करना होला कि ना इफाले ब्रा गाड़ी आनी वो लेवी रास्ता बिया हुआ करने ना आनी वो ना पड़े कि ना से पानी गिरा ब्रा मतलब ग्रीनी हो जाए सीधे इफाले भी रास्ता बिया दो बियाते ब्रा से इतो रिसेंटली ना तो एरिया तो रबर लगा बकन देशे इतो लाना इतो छोटो डाला ला तो ना तो ले पूरा फ्लैट हो गया पूरा रबर घास बेक तभी ना देखा हो जैसे और ये रास्ता दे सब लाइसे अजी तो चाकली पानी गिराने और अजी गिराने तो लब रास्ता तो ना लब सुखी जैसे दे तो सावो इमान तक तो ले दो मैं खान टाटा मोबाइल दे आने वाले पारे वो इमान तक तो ले भी ताते लोग आगे एरिया ते ना पिसी बिया हुआ रहा ताते आने वो ना पारे वो निश्ना से तो करने मान दाना आने वाले करने मान ट्रैक्टर माती ऐसे ट्रैक्टर दे आने वो कोई किना ना और सभी व्यूज़ तो मम बाल पानी खेती शुरू हो जैसे बाल लगाई ना से काली परसों लगाई ना आसे तो मन ग्रीनी तो माटी खंडो ना नरम माटी ऐसे दे तो नाला ब्रा उलाला ना इतो करने इतो गाड़ी खान लेकिन आने बोले तो बेसी दिक्कत स्लिप खावले स्लिप खाई ना से पूरा नाला हो जैसे तो नाला ला पानी तो सब यादे बोले जैसे ना इतो करने इतो एरिया भी मां बेया से दे तो आई बोले दिक्कत हो गाड़ी दो ना ट्रैक्टर दे नहीं बोले ऐसे तो किन्हीं का हो सब इतो ऐसे मेन जगह तो ना तो गाड़ी आने बोले ना पार बोले तो मेन जगह तो ऐसे तो माटी तो पिछे नरम हुआ तो गाड़ी का नहीं वो ना पड़े जो पिकअप करना ट्रैक्टर ना होले तो ये पूरा नाला ला पानी तो के बाहर दे बोला जैसे और ये ते खेती लाभी ना खेती लाभी ये बोला जैसे ये जमा हो जैसे रास्ता दे सब मानो भी बेरा बोले दिखता है से क्या तो इतो एरिया तो कंडीशन तो नहीं आसे इतो पूरा ड्राई था किसे इतो भी रास्ता एक ता से ये तो ना रास्ता जाला था किसे इतो भी नहीं हो से पूरा पानी भरी जैसे माँ से दूर टाइम मुझे देना व्यूज़ kan tu mah bal na pura greeny हो गया ना सभी तो मस्ती ना और ये तो डांगो इशू ले तो और मम बल दिखी हो दे खेती लाभी लोग दिखाई दियो दे अपने हंगे दे ऐसे घूम रहा हूँ काम करे ऐसे तो वीडियो साइड है कि भी दाना तो आनी ऐसे रास्ता दे ऐसे गो ऐसे तो आनी लेकिन का आही वो मैं अपनी घन के भी दिखाई दी वो दे दाना तो आनी ले से ले भी राती दे आना बड़ा ना वीडियो बनाओ पड़ा ने ले भी मैं अपनी घन के ना दिखाई दी दे किमान आनी ना से ना तो ये तो साइड ले भी मन फिनिशर बिशी आनी से तो बड़ो ना फिनिशर तो ले दो मन किमान 15 निशना निशनी की 15 बैग्स ना और ग्रोवर तो ले दो 4टा ना 5टा नीचे और ये ते स्टार्टर्स तो ले दो 2टा बैग का नीचे ना करना राती दे मोहन दे कर ले लाइट भी थका नहीं ना राती दे ना
লাইট একটা বাউস থাকাবি রাতে লাইট থাকি না এই কারণে ভিডিও তো বানাও না পারা হয়েছে এটা আনি না দিয়া না তো বেশি থ্যাঙ্কস দে ভিডিও চাই দিয়াৰ কাৰণে নেক্সট ভিডিঅ'তে লগ কৰিব দেই